Good morning, students. We are again in our geography lecture. This is the lecture of chapter 3. The name of the title of the chapter is Drainage, and the chapter is related to class 9, geography. This one part 3. The students, before starting this, we are just discuss some topic of the earlier videos. In our last videos, what we talked about the Sindhu's river system. And not Sindhu, it's Indus. So Indus river system. So this was the first river of Himalayan range. This is second. Second, the Ganga. The Ganga. Before reading this, the Ganga, we all knows there are three river system. There are three rivers that come under Himalayan river system. And the Ganga is the second one. Ganga is the longest river of India, not in India. If you talk about the longest river in India, it's Brahmaputra. But if you talk the longest river of India, this is the Ganga. If you talk about the longest river in peninsular India, so this is Godavari. Godavari, you all know. So start our the Ganga. The Ganga, the headwater of Ganga called Bhagirathi is fed by Gangotri Glacier. कि भाई जो पानी उतरता है, जो glacier से पहला पानी निकलता है, जब भागीरथी के नाम से जाना जाता है, वो हमको जो है Gangotri Glacier से मिलता है. कहाँ से मिलता है बच्चों? Gangotri Glacier. इसके बाद आप उत्तराखंड जाएंगे, वहाँ पे उत्तरकाशी जिला में जाएंगे, तो वहाँ से जो है ये मिलना शुरू हो जाता है. वहाँ पे इसको जो है अलग नंदा के बाद इसकी पहचान बन जाती है, और हरिद्वार उत्तराखंड में ही हरिद्वार में ये मैदानी भागों पे उतरता है, यानी कि अपने तराई वाले क्षेत्र में उतर जाता है. वी ऑल नो भाबर इज स्मार्ट, तराई इज स्मार्ट. इफ यू नॉट नो आई अगेन डिस्कस. ओके, सो राइट इट इन कमेंट्स दैट यू नो व्हाट इज तराई क्षेत्र एंड व्हाट इज भाबर क्षेत्र एंड ऑल. सो द गंगा इज 2500 किलोमीटर लॉन्ग फ्रॉम Ambala to Bangladesh. Ganga is 2500 meter long. It starts from Uttarakhand and goes in Bangladesh. We all know. Before going, it's covered Uttarakhand, it's covered Uttar Pradesh, it's covered Bihar, it also touches Jharkhand, West Bengal, and again it goes in Bangladesh. So, before going in Bangladesh at West Bengal, it has a distributary, and this distributary is called Hubli, the only distributary of Ganga. A lot of people that are coming and submitted in Ganga, they are tributary of Ganga, a lot of. We have not all name, because we cannot mention all the name here, but we have mentioned some biggest tributary of Ganga. The first tributary is Yamuna, Ghagra, Gandak, Kosi, and they are Himalayan tributaries. These are the rivers that come from Himalaya and just go into Ganga. Again, Chambal, Betwa, Son. Chambal, Betwa, Son. These are the rivers, and they are also the tributary of Ganga, but they are peninsular. They are coming from peninsular land of India and go into the Ganga. All are the tributaries, but some are coming from, they are, some are originated from Himalaya and some are originated from peninsular uplands, yeah, highlands and central land. Boys, there are three rivers. They are Ghagra, Gandak and Kosi. They are the Nepal origin rivers. They are the rivers, they are rises in Nepal. They are Ghagra, Gandak and Kosi. We all know Kosi. Bihar ki sok hai ye. Bihar ki sok isi Kosi ko kehte hai. तो कई बार सवाल आता है, बिहार का शोक किसे कहते हैं, झारखंड का शोक किसे कहते हैं? तो बिहार का शोक कोसी है और झारखंड का शोक दामोदर नदी को कहते हैं. किसको कहते हैं बच्चे? दामोदर. तो सौरो ऑफ बिहार, विच वन इज द सौरो ऑफ बिहार? दिस इज कोसी. एंड कोसी अभी बरसात शुरू हो गया है बच्चों, तो कई रात में बहुत बारिश भी है, तो होने वाले आने वाले टाइम और होगी. तो इस बरसात में कोसी अपना रंग दिखाती है. भारत के बिहार में बहुत ज़्यादा बाढ़ आती है, कई लोगों का घर मकान डूब जाता है, कई लोगों की जानें चली जाती हैं, बहुत ज़्यादा नुकसान करती है. हर साल हमारे जो है गंगा पुष्कर एरिया में, समस्तीपुर आस पास में बहुत ज़्यादा तबाही लाती है. सो नेक्स्ट वन इज हुगली. हुगली इज द ऑनली डिस्ट्रीब्यूटरी ऑफ गंगा.
फरक्का के पास है, फरक्का का नाम सुना होगा, फरक्का के पास एक डैम है, उस डैम के पास जो है बहुत ज़्यादा सेडिमेंट जमा हो जाता है जिसको हटाया जाता है, कई बार डैम को खोला जाता है जब बरसात में बहुत अधिक पानी हो जाता है। आपको याद रखिएगा फरक्का डैम ही है, फरक्का डैम है बच्चों। तो वहाँ से निकलती है हमारी जो है धुरी रिवर जो कि जाके रुक जाती है वेस्ट बंगाल में। द सुंदरबन डेल्टा इज फॉर्म बाई गंगा, वी ऑल नो दैट द लास्ट एट द माउथ ऑफ सी द रिवर्स बिकम सो बिग सो दे फॉर्म डेल्टा। वाटर डेल्टा डेल्टा आर द एरिया डेल्टा बिकम हाई ड्यू टू द सेडिमेंट्स ऑफ द रिवर, कि रिवर के सेडिमेंट्स से बहुत ऊंचे हो जाते हैं एंड दे बिकम अ स्मॉल आइलैंड एंड बिकॉज द एलुवियल सॉइल हैज फाउंड सो लॉट्स ऑफ वेजिटेशन आर अराइजेस। सो देयर इज सुंदरबन डेल्टा फॉर्म ऑन द गंगास माउथ और गंगास डेल्टा इज सुंदरबन डेल्टा। Why this is called Sundarban Delta? Because there is a special tree that is called Sundri. That Sundri tree are found in the Sundarban Delta region. Next, it joined Brahmaputra in Bangladesh and further called as Meghna. कि भाई बांग्लादेश में पहुंचती है, पहुंचने के बाद ये बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र को टच करती है। ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में जमुना बोलते हैं। क्या बोलते बच्चे? जमुना। ये सब बातें हम ब्रह्मपुत्र वाले टाइम में करेंगे। So it joins with ब्रह्मपुत्र and called as मेघना, कि भाई इनका आगे जो है नाम दोनों को मिल जाने के बाद हो जाता है मेघना। वन वेरी मच न्यू वेरी गुड न्यूज टू यू, जस्ट नो मेघना, मेघ मतलब बादल, ना तो बांग्लादेश किसको बोलते हैं मेघना। बांग्लादेश इज द ओनली कंट्री इन द वर्ल्ड दे हैव नो वाटर, रेन वाटर, एक्चुअली दे हैव नो रेन, दे आर जस्ट नियर टू बे ऑफ बंगाल, दे आर वेरी नियर एंड आपको मैं बता दूं बच्चों कि वहाँ बरसात बिल्कुल नहीं होती है, बिल्कुल नहीं होती सर। वहाँ तो बहुत सारी नदियाँ हैं, यस नदियाँ हैं, पानी तो इतना है कि आप सोचो ना, उतना पानी तो किसी के पास नहीं है, दुनिया का सबसे ज़्यादा पानी और नदी है तो बांग्लादेश के पास, लेकिन जो बरसात है बरसात बिल्कुल नहीं होती बिकॉज दे हैव नो माउंटेन, और पहाड़ नहीं तो पानी नहीं। वी ऑल नो माउंटेन आर द मेन थिंग टू बी रेन, हमारे इंडिया में माउंटेन्स हैं, हमारे यहाँ वेस्टर्न घाट है, खूब बरसात होती है, बड़ा आता है, तो वहाँ माउंटेन्स ही नहीं है और जिसके चलते मेघ आते तो हैं, मेघ को देखता है बांग्लादेश, कहता है मेघ आ जाओ, तो मेघ बोलती है ना, तो मेघ ना आप इससे भी याद सकते हैं, याद कर सकते हैं कि बांग्लादेश में कोई बादल बरसात नहीं करती है। सर पानी कहाँ से आता है? तो आप मैप को देखें बच्चे, हमारे यहाँ जो है बांग्लादेश के ठीक ऊपर मेघालय है, और आपने पढ़ा है कि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा रेनफॉल मेघालय के चेरापुंजी और मानसीरामा में होता है, तो ये जो बरसात इंडिया में होता है उसी का पानी बांग्लादेश को चला जाता है, ब्रह्मपुत्र बांग्लादेश को चली जाती है, गंगा बांग्लादेश को चली जाती है। तो जितने भी इस एरियाज में, पूरा अरुणाचल का एरिया है, बहुत हैवी रेनफॉल होता है 200 से 400 मीटर तक, तो ये जो पूरा रेनफॉल होता है वो सारा का सारा चला जाता है बांग्लादेश को। तो बांग्लादेश जो है याद रखेंगे, हंसते हंसते याद रखिएगा, जिसके हम बादल बिल्कुल नहीं बरसते, मेघ नाम है, और मेघना जो है गंगा नदी का नाम है बांग्लादेश में। बच्चों आपको मैं एक छोटी सी बात बताऊं कि गंगा को ऐसे भी हमारे लोग माँ बोलते हैं, मानो तो मैं गंगा माँ हूँ, न मान तो बहता पानी, तो माँ क्यों है? क्योंकि माँ ही जो है बच्चे को खाना देती है। इस गंगा के रीजन के चलते हमारे यहाँ एलुवियल सॉइल आता है, हमारा इरीगेशन होता है बिहार बंगाल उत्तर प्रदेश और आसपास के एरियाज में, इतनी ज़्यादा एग्रीकल्चर होती है, गंगा की ट्रिब्यूटरी सबको जोड़ दे तो मध्य प्रदेश और पंजाब तक जो है एग्रीकल्चर अगर हो सकता है या होता है या अच्छे प्रोडक्शन होते हैं तो उसके पीछे गंगा ही है, इसीलिए गंगा को हमारे भारत में माँ कहा जाता है। और दूसरा बाप या पिता कहते हैं, पिता हमारे यहाँ हिमालय को कहा जाता है क्योंकि पिता का काम एक ही होता है बचाना, पुत्र की रक्षा करना। और आपको पता है कि साइबेरिया रसिया का पार्ट, साइबेरिया से जब ठंडी हवाएं आएंगी तो अगर हिमालय ना हो तो हम सभी के सभी ठंड के चपेट में आ जाएंगे, वो हिमालय ही है जो खड़ा रहता है और हम सभी को बचाता है, किससे? साइबेरिया की ठंडी हवाओं से। सो दिस इज ऑल अबाउट द चैप्टर 3 द गंगा टॉपिक द गंगा, एंड अब हम इसके बाद जो बात करने जा रहे हैं वो है ब्रह्मपुत्र, जो हम आपको नए वीडियोज में बात करेंगे। ठीक है बच्चों, तब तक अपना ख्याल रखिए और अपने आप सभी नोट्स को पढ़ा दीजिए। थैंक यू।